अल्लाह के, के नाम से शुरू जो बहुत मेहरबान रहमत वाला हमत वाले कुरान की कसम बेशक बे शक तुम, शक तुम सीधी राह पर रह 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 भेजे गए हो इज्जत वाले मेहरबान का उतारा हुआ ताकि तुम उस कौम को डर सुनाओ जिसके बाप दादा न डराए गए तो वो बेखबर हैं बेशक उनमें अक्सर पर बात साबित हो चुकी है तो वो ईमान न लाएंगे हमने उनकी गर्दनों में तो कर दिए हैं कि वो ठोड़ियों तक हैं तो ये अब ऊपर को मुंह उठाए रह गए और हमने उनके आगे दीवार बना दी और उनके पीछे एक दीवार और उन्हें ऊपर से ढांक दिया तो उन्हें कुछ नहीं सूझता और उन्हें एक सा है तुम उन्हें डराओ या न डराओ वो ईमान लाने के नहीं तुम तो उसी तो को डर सुनाते हो जो नसीहत पर चले और रहमान से बे देखे डरे तो उसे बख्शिश और इज्जत के सवाब की बशारत दो बेशक हम मुर्दों को जिलाएंगे और हम लिख रहे हैं जो इन्होंने आगे भेजा और जो निशानियां पीछे छोड़ गए और हर चीज हमने गिन रखी है एक बताने वाली किताब में और उनसे मिसाल बयान करो फिर वालों की जब उनके पास फरिश्ता दे आए जब हमने उनकी तरफ दो भेजे फिर इन्होंने उनको झुटाया तो हमने तीसरे से जोर दिया अब उन सब ने कहा कि बेशक हम तुम्हारी तरफ भेजे गए हैं बोले तुम तो नहीं मगर हम जैसे आदमी और रहमान ने कुछ नहीं उतारा तुम निरे झूठे हो वो बोले हमारा रब जानता है कि बेशक जरूर हम तुम्हारी तरफ भेजे गए हैं और हमारे जिम्मे नहीं मगर सिर्फ मगर साफ पहुंचा देना बोले हम तुम्हें मनुज समझते हैं बेशक तुम अगर बाज न आए तो जरूर हम तुम्हें संसार करेंगे बेशक हमारे हाथों तुम पर दुख की मार पड़ेगी उन्होंने फरमाया तुम्हारी नहुसत तो तुम्हारे साथ है क्या इस पर हो कि तुम सुझाए गए हो कि तुम, तुम समझाए गए हो बल्कि तुम हक से बढ़ने वाले लोग हो और शहर के परले किनारे से एक मर्द दौड़ता आया बोला ए मेरी कौम भेजे हुए की पैरवी करो ऐसों की पैरवी करो जो तुमसे कुछ नेक नहीं मांगते और वो राह पर हैं और मुझे क्या है कि उसकी बंदगी न करूं, जिसने मुझे पैदा किया और उसकी तरफ तुम्हें पलटना है क्या अल्लाह के सिवा और खुदा ठहराओ कि अगर रहमान मेरा कुछ बुरा चाहे क्या अल्लाह के सिवा और खुदा ठहराओ कि अगर रहमान मेरा कुछ बुरा चाहे तो उनकी सिफारिश मेरे कुछ काम ना आए और ना वो मुझे बचा सके बेशक जब तो मैं खुली गुमराही में हूं मुकर्रर में मैं तुम्हारे रब पर ईमान लाया तो मेरी सुनो इससे फरमाया गया कि जन्नत, जन्नत में दाखिल हो, दाखिल हो कहा हो, हा, हा, किसी तरह, तरह मेरी कौम जानती, जानती, जानती जैसी जै, जै, मेरे रब ने जा, मेरी जा, जा, मफरत जा, की और मुझे वालों में किया और हमने उसके बाद उसकी कौम पर आसमान से कोई लश्कर न उतारा और न हमें वहाँ कोई लश्कर उतारना था वो तो बस एक ही चीख थी जब ही वो बुझ कर रह गए और कहा गया कि हाय अफसोस उन बंदों पर जब उनके पास कोई रसूल आता है तो उससे ठटा ही करते हैं। क्या उन्होंने न देखा कि हमने उनसे पहले कितनी संगते हालात फरमाई कि वो अब उनकी तरफ पलटने वाले नहीं और जितने भी हैं सबके सब हमारे हुजूर हाजिर लाए जाएंगे और उनके लिए एक निशानी मुर्दा जमीन है हमने, हमने उसे, उसे जिंदा किया फिर उससे अनाज निकाला तो उसमें से खाते हैं।, हैं।, हैं और हमने उसमें बाग बनाए खजूरों और अंगूरों के और हमने उसमें कुछ चश्मे बहाए कि उसके फलों में से खाएं और ये उनके हाथ के बनाए नहीं तो क्या हक न मानेंगे पाकी है उसे जिसने सब जोड़े बनाए उन चीज़ों से जिन्हें जमीन उगाती है और खुद और खुद उनसे और उन चीजों से जिनकी उन्हें खबर नहीं और उनके लिए एक निशानी रात है हम उस पर से दिन खींच लेते हैं जबी वो अंधेरे में है और सूरज चलता है अपने ठहराव के लिए ये हुक्म है जबरदस्त वाले का और चांद के लिए हमने मंजिलें मुकर फिर हो गया जैसे खजूर की पुरानी डाल सूरज को भी नहीं पहुँचता कि चांद को पकड़ ले और ना रात दिन पर सबकत दे जाए और हर एक एक घेरे में पैर रहा है और उनके लिए एक निशानी यह है कि उन्हें उनके बुजुर्गों की पीठ में हमने भरी कश्ती में सवार किया और उनके लिए वैसी ही कश्तियां बना दी जिन पर सवार होते हैं और हम चाहें तो उन्हें डबो दें तो ना कोई उनकी फरियाद को पहुँचने वाला हो और ना वो बचाए जाएं मगर हमारी तरफ की रहमत और एक वक्त तक बरतने बरत देना और जब उनसे फरमाया जाता है डरो तुम दरो उससे जो तुम्हारे सामने है और जो तुम्हारे पीछे आने वाला है इस उम्मीद पर के तुम पर मोहर हो तो मुंह फेर लेते हैं और जब कभी उनके रब की निशानियों से कोई निशानी उनके पास आती है तो मुंह ही फेर लेते हैं और जब, जब उनसे फरमाया जाए, जाए अल्लाह के दिए में से कुछ उसकी राह में खर्च करो तो काफिर मुसलमानों के लिए कहते हैं कि क्या हम उसे खिलाएं जिसे अल्लाह चाहता तो खिला देता तुम तो नहीं मगर खुली गुमराही में और कहते हैं कब आएगा ये वादा अगर तुम सच्चे हो राह नहीं देखते मगर एक चीख की उन्हें आ लेगी जब वो दुनिया के झगड़े में फंसे होंगे तो वसीयत कर सकेंगे और न अपने घर पलट कर जाए और फूका जाएगा सूर जब भी वो कपड़ों से अपने रब की तरफ दौड़ते चलेंगे कहेंगे हाय हमारी खराबी किसने हमें सोते से जगा दिया यह है वो जिसका रहमान ने वादा दिया था और रसूलों ने हक फरमाया <च्च> वो तो न होगी मगर एक जब जबी वो सब के सब, सब, सब हमारे हुजूर हाजिर हो वारे तो जाएंगे तो आज किसी जान, जान पर जान जान कुछ जुल्म न होगा और तुम्हें बदला न मिलेगा मगर अपने किए का बेशक जन्नत वाले आज दिल के बहलावों में चैन करते हैं वो और उनकी बीबियां सायों में हैं तख्तों पर तकिया लगाए उनके लिए उसमें मेवे हैं और उनके लिए है उसमें जो मांगे उन पर सलाम होगा मेहरबान मेहरबान रब का फरमाया हुआ और आज अलग फट जाओ ए मुजरिमों ए औलाद आदम क्या मैंने तुमसे अहद न लिया था कि शैतान को न पूजना बेशक वो तुम्हारा खुला दुश्मन है और मेरी बंदगी करना ये सीधी राह है और बेशक उसने तुम में से बहुत सी खलकत को बहका दिया तो क्या तुम्हें अकल न थी ये है वो जहन्नम जिसका तुमसे वादा था आज उसमें जाओ बदला अपने कुफर का आज हम उनको मुंह पर आज हम उनके मुंह पर मोहर कर देंगे और उनके हाथ हमसे बात करेंगे और उनके पांव उनके किए की गवाही देंगे और अगर हम चाहते तो उनकी आंखें मिटा देते फिर लपक कर रस्ते की तरफ जाते तो उन्हें कुछ न सूझता और अगर हम चाहते तो उनके घर बैठे उनकी सूरतें बदल देते कि न आगे बढ़ सकते न पीछे लौटते और जिसे हम बड़ी उम्र का करें उसे पैदाइश में उल्टा फेरें, तो क्या वो समझते नहीं और हमने उनको शेर कहना न सिखाया और ना वो, वो उनकी शान के लायक है।, है वो तो, है। तो नहीं मगर नसीहत और रोशन कुरान कि उसे डराए जो जिंदा हो और काफरों पर बात साबित हो जाए और क्या इन्होंने न देखा कि हमने अपने हाथ के बनाए हुए चौपाए उनके लिए पैदा किए तो ये उनके मालिक हैं और उन्हें उनके लिए नरम कर दिया तो किसी पर सवार होते हैं और किसी को खाते हैं और उनके लिए इनमें कई तरह के नफ़ा और पीने की चीजें हैं तो क्या शुक्र न करेंगे और इन्होंने अल्लाह के सिवा और खुदा ठहरा लिए कर सकते और वो उनके लश्कर सब गिरफ्तार हाजिर आएंगे तो तुम उनकी बात का गम न करो बेशक हम जानते हैं जो वो छुपाते हैं और जाहिर करते हैं और क्या आदमी ने न देखा कि हमने उसे पानी की बूंद से बनाया जबी जब भी वो जब सरी झगड़ालू है और हमारे लिए कहावत आवा कहता आवा है और अपनी पैदाइश भूल गया बोला ऐसा कौन है, है। कि हड्डियों को जिंदा करे, ग़ियों ग़ियों करे। जब, जब वो बिल्कुल गल गई तुम फरमाओ उन्हें वो जिंदा करेगा जिसने पहली बार उन्हें बनाया और उसे हर पैदाइश का इल्म है जिसने तुम्हारे लिए हरे पेड़ में से आग पैदा की जब भी तुम उससे सुलगाते हो और क्या वो जिसने आसमान और जमीन बनाए इन जैसे और नहीं बना सकता क्यों नहीं और वही बड़ा पैदा करने वाला सब कुछ जानता उसका काम तो यही है कि जब किसी चीज को चाहे तो उससे फरमाए हो जा वो फौरन हो जाती है तो पाकी है उसे जिसके हाथ हर चीज का कब्जा है और उसी की तरफ फेरे जाओगे सदक अजीम